नमस्कार, मैं हूँ सुकृति रॉय चैटर्जी और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। आजकल समय बचाने के लिए लोग चूल्हे की जगह गैस और माइक्रोवेव ओवन जैसे आधुनिक कुकिंग उपकरणों का इस्तेमाल करने लगे हैं। हालांकि माइक्रोवेव में खाना पकाते हुए समय की बचत हो जाती है, लेकिन इसके अलावा ज्यादा माइक्रोवेव में खाना पकाने का साइड इफेक्ट भी है। गर्भवती महिलाओं के लिए माइक्रोवेव का प्रयोग नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि इससे खतरनाक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस निकलते हैं जो गर्भ में पल रहे शिशु के ब्रेन, हार्ट और लिंग को नुकसान पहुंचाते हैं। इसके प्रयोग से मिसकैरेज भी हो सकता है। इसमें खाना पकाने वाले खाने की पौष्टिकता 60 से 90% तक नष्ट हो जाती है और भोजन का संरचनात्मक विघटन तेज हो जाता है। इसी कारण भोजन शरीर को फायदा पहुंचाने की जगह नुकसान पहुंचाने लगता है। जितना ज्यादा माइक्रोवेव में पका हुआ खाना खाया जाएगा, उतना ही हमारी इम्यूनिटी कमजोर होने लगती है, क्योंकि इसमें पका हुआ खाना खाने से बैक्टीरिया और विषाणुओं से लड़ने की रोग प्रतिरोधक शक्ति पर असर पड़ता है। ओवन और माइक्रोवेव में पके हुए खाने में इनसे निकलने वाली किरणें कैंसर कारकों की रचना करती हैं और भोजन ग्रहण करने से खून में कैंसर कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है। असल में माइक्रोवेव में पकाए हुए भोजन में रासायनिक परिवर्तनों से मानव शरीर के लिम्फेटिक सिस्टम का कार्य कमजोर पड़ जाता है। वहीं माइक्रोवेव से निकलने वाली किरणें खाद्य पदार्थों में कुछ ऐसे परिवर्तन कर देती हैं जिससे व्यक्ति को पाचन संबंधी समस्या हो सकती है। वहीं माइक्रोवेव में बना खाना खाने से मस्तिष्क पर इसका बुरा असर पड़ता है। ऐसा भोजन मस्तिष्क के ऊतकों को दीर्घ अवधि और स्थायी नुकसान पहुंचाता है। वहीं माइक्रोवेव में बना हुआ खाना खाने से हार्मोन्स के निर्माण प्रक्रिया पर भी असर पड़ता है। इस तरह का भोजन स्त्री और पुरुष दोनों के हार्मोन्स को प्रभावित करता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।